ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਤਾਪਮਾਨ ਹੈਗਾ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਡਿੱਗਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਵੀ ਸਵਾਲ ਆ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਸਰਦੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਜੀ ਸਾਡਾ ਭਾਰ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਕੁਛ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਭਾਰ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸੱਚ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਇਹ ਭਾਰ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਕਾਰਨਾਂ ਕਰਕੇ ਵੱਧਦਾ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿਵੇਂ ਕਾਬੂ 'ਚ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਈਵਨ ਘਟਾਇਆ ਕਿਵੇਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਐਂਡ ਤੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਖਿਓ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਯਾਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਓ ਜੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਲੈਟਸ ਗੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ 'ਚ ਫਸਟ ਡਾਕਟਰ ਹੋ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਆਪਣੀ MBBS MD ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਸਰਕਾਰੀ ਮੈਡੀਕਲ ਕਾਲਜ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਵਾਓ ਦੈਟਸ ਅ ਪ੍ਰੈਸਟੀਜੀਅਸ ਕਾਲਜ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਕਲਾਕਾਰੀ ਵੀ ਕਰ ਲਈਦੀ ਸੀ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਰੈਪ ਲਿਖ ਕੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤਾਂ MBBS ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ MD ਕੀਤੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਮੈਡੀਸਿਨ 'ਚ ਇਸ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋਇਆ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਲਾ ਡਾਕਟਰ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਡਾਈਟ ਅਤੇ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਦਾ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਜੀ ਜਿਮ ਜਾਣਾ ਹੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਪਸੰਦ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਮੋਟਾਪੇ ਤੋਂ ਮੁਕਤੀ 'ਚ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕਾਫੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੌਣ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸੀਂ YouTube ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਨਵਦੀਪ ਸਰਚ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਲਈ ਮੇਰੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਣਗੀਆਂ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕੁਝ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ ਹਾਂਜੀ ਮੇਰਾ ਛੋਟਾ ਬ੍ਰਦਰ ਕੈਨੇਡਾ ਹੈ ਘਰੇ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਬਿਊਟੀਫੁਲ ਵਾਈਫ ਰੰਜਨ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਜਿਮ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਭੰਗੜਾ ਵੀ ਪਾ ਲਈਦਾ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਕੀ ਪਲਾਨਸ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੋਟਾਪੇ ਤੋਂ ਮੁਕਤੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਡਾਈਟ ਕਾ ਡਾਕਟਰ ਇਹਨਾਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੀ ਰਸੋਈ 'ਚ ਬਣ ਰਹੀ ਖੁਰਾਕ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਫਿੱਟ ਤੇ ਹੈਲਦੀ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਫਾਰ ਟਾਕਿੰਗ ਟੂ ਅਸ ਡਾਕਟਰ ਨਵਦੀਪ ਥੈਂਕਸ ਅ ਲੋਟ ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਦੋਸਤੋ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਯਾਰ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈਗੀ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਚੈਨਲ ਕਿਉਂ ਬਣਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਈ ਹੈ ਹੁਣ ਹਿੰਦੀ ਦਾ ਚੈਨਲ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਬਣਾਤਾ ਸਲਿਮ ਐਂਡ ਸਟਰੋਂਗ ਇੰਡੀਆ ਇਹ ਵਾਲਾ ਸਲਿਮ ਐਂਡ ਸਟਰੋਂਗ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਹੈਗਾ ਸਲਿਮ ਐਂਡ ਸਟਰੋਂਗ ਇੰਡੀਆ ਇਹਦਾ ਯਾਰ ਮੈਂ ਲਿੰਕ ਦੇ ਰਿਹਾ ਮੇਰੀ ਜਸਟ ਇਹ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਉ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਾਰਨ ਸਮਝਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਆਹ ਵਾਲਾ ਚੈਨਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦੇ ਗੱਲ ਅਸਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਗੱਲ ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਜਾਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਾਂ ਲੱਗ ਜੂਗਾ ਜੇ ਸਲੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਵਧਣਗੇ ਜੇ ਉਸ ਚੈਨਲ ਦੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ 40,000 ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਜੋ ਇਕੱਲਾ ਇਨਸਾਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੂਗਾ ਉਸਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਲਿਓ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕੰਟੈਂਟ ਮੈਂ ਉਸ 'ਤੇ ਪਾਊਂਗਾ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੱਕ ਆਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜੂਗਾ ਅਤੇ ਉਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇਸ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵੱਖਰੀ ਹੋਊਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਦੇਖੂੰਗਾ ਵੀ ਉੱਧਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸੋ ਮੇਰੀ ਇਹੀ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ ਵੀ ਉਹ ਜਾ ਕੇ ਇਸ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਪਰਸਨਲੀ ਇੱਦਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮੰਗਿਆ ਬਟ ਜੇ ਅੱਜ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਪਲੀਜ਼ ਮੰਨਿਓ ਸੋ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਇਸ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਭਾਰ ਵੱਧਦਾ ਮੈਂ ਮੰਨ ਲੈਂਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਕਈਆਂ ਦਾ ਵੈਸੇ ਵੀ ਵੱਧ ਰਹਿੰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਗਰਮੀਆਂ ਹੋਣ ਭਾਵੇਂ ਸਰਦੀਆਂ ਹੋਣ ਪਰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵਜ਼ਨ ਘਟਾਉਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਖੁਰਾਕ ਖਾਣੀ ਹੈ ਉਸ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਇਸੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੀ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਵੀਡੀਓ ਪਈਆਂ ਹਨ ਪਰ ਆਹ ਵੀਡੀਓ ਆਪਣੇ ਹਿੰਦੀ ਵਾਲੇ ਚੈਨਲ ਸਲਿਮ ਐਂਡ ਸਟਰੋਂਗ ਇੰਡੀਆ 'ਤੇ ਤਾਜ਼ੀ ਤਾਜ਼ੀ ਆਈ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੱਦ ਕਾਠ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਡਾਈਟ ਚਾਰਟ ਆਪ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਡਾਈਟ ਨੂੰ ਸਰਦੀਆਂ ਵਿੱਚ ਫੋਲੋ ਕਰਨ ਵੇਲੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਆਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਦੀ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਕਾਰਨ ਸਮਝਾਂਗੇ ਕਿ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਭਾਰ ਕਿਉਂ ਵੱਧਦਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਕਸ਼ਨ ਲਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਦੇਖੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਨ ਹੈਗਾ ਵੀ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰ ਕਿਉਂ ਵੱਧਦਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜੇ ਮੈਂ ਦੇਖਾਂ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਆਈਡੀਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜਾ ਫੈਸਟੀਵਲ ਸੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਵਿਆਹ ਵਾਲਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਵਾਲਾ ਸੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਹਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕਾਰਡ ਆਇਆ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਵਿਆਹ ਜੀ ਰਿਸੈਪਸ਼ਨ ਜੀ ਹੈ ਨਾ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੋ ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜਾਓਗੇ ਤਾਂ ਖਾਣੇ ਦੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਿੱਦਾਂ ਰਹੂਗਾ ਉੱਥੇ 50 ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਆਈਟਮਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਅਤੇ ਹਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਖਾਣ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਖਾਧਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੈਲਰੀ ਵਾਲੇ ਖਾਣੇ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਖਾਈ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਭਾਰ ਵਧੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਜਾਣਾ ਬੰਦ ਤਾਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਆਹ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈਗੀ ਇਹ ਚੈੱਕਆਊਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਹੋ ਜੇ ਇਹ ਦੇਖੋਗੇ ਇਹ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖਿਓ ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਇਹੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਮੈਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਭੁੱਖ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੋ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ 'ਤੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਆਪਦੀ ਜਿਹੜੀ ਡਾਈਟ ਆ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝਾ ਸਕਦੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਦੂਸਰਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਉਹ ਬਾਇਓਲੋਜੀਕਲੀ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਬੋਡੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈਗਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਸਰਦੀਆਂ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਬੋਡੀ ਨੂੰ ਗਰਮਾਇਸ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ
फिर मैं उही गल समझाऊंगा कि पुराने जमाने दे विच या कह लो जदों साडे पूर्वज जंगलों दे विच रहिंदे हुंदे सी तो उदों खाने की जिहड़ी इन्नी भरमार नहीं हुंदी सी जिन्नी अजकल हैगी है। तो साडे विच कुदरत ने यह चीज़ पाई हुई है भी जिथे भी खाना मिलता वध तों वध खा लो, बाद दे विच पता नहीं मिले ना मिले उहनूं खा के चरबी दे रूप दे विच अपने अंदर स्टोर कर लो, तो जदों अकाल मीह सोका हनेरी आ गई ठीक है तो उदों जिहड़ा वो फैट है उहनूं यूज़ कर लो तो बर्न करी चलो तो स्वाद ले चलो जिंदगी का। पर अजकल जिवें एनवायरमेंट की गल करां तां टोटली चेंज हो गया, साडे कोल खाने की भरमार हैगी है। जेकर बंदा चाहे तो दिन के जिहड़े 5 तों 6 मील आ ओह सारे अलग अलग जगह तों खा सकदा हैगा, सो वह प्रॉब्लम हुण रही नहीं, इस करके असीं खाना खाई जांदे स्टोर करी जांदे पर उहनूं बर्न नहीं कर रहे। तो कहने का की मतलब है, जे वैसे भी बंदे ने मोटापा काबू च रखना या आपका भार काबू च रखना तो उहनूं ध्यान दे नाल खाना पऊगा। सर्दियों के जिहड़ा इह ध्यान आ सानूं थोड़ा जिहा होर देना पैंदा हैगा। हुण मैं तुहानूं समझा दिंदा कि ध्यान इह होर किवें देणा। देखो साडी जिहड़ी बॉडी हैगी उह चाहुंदी है वी सानूं ठंड ना लगे। हुण ठंड नूं रोकण लई जां गरमैश लैण लई असीं की कर सकदे हैगे, जां तां असीं खाणे दे विच्चों एनर्जी कढ सकदे हां या असीं आपदे आप नूं ठंड लगण ही ना दईए। हुण मैं गल कीती वी एनवायरमेंट चेंज हो गया तां असीं फैसिलिटीज़ वी बढ़ाईआं ना, साडे कोल रूम हीटर हैगे आ ठीक है, मोटियां मोटियां जैकटां हैगियां टोपियां हैगियां तो बड़ा कुछ हैगा जिहदे नाल असीं आपदे शरीर नूं गर्म रख सकते हैं। हाँ ठीक है, तुहाडी गल वी मैं हाफ बाजू वाली टी शर्ट पाई है पर यह कमरा निघा है, मैं हीटर लाया हुआ सी पहला। सो कहण दा की मतलब है, तुसीं भावें टोपी वरतो भावें ग्लव्स वरतो भावें तुसीं स्वैटर पाओ जैकट पाओ जो मर्जी पाओ जराबां पाओ है ना, तो अपने शरीर नूं ठंड तों बचा के रखो। जिन्ना तुहाडे शरीर नूं ठंड घट महसूस होगी तो उन्ना ही उहनूं लगेगा भी सानूं रोटी बड़ी खाण दी लोड़ नहीं क्योंकि असीं ठंड महसूस ही नहीं कर रहा हैगा ज़्यादा शरीर। सो बचा के रखो, जो कमरे के बहन वाला काम है तुहाडा तां कोले हीटर ला के रखो हॉट एयर ब्लोअर ला के रखो तो वह जिहड़ा हैगा बड़ा ज़्यादा फर्क पेगा, तुसीं महसूस करोगे भी तुहानूं बहुत ही ज़्यादा भुख जिहड़ी है वो नहीं लग रही हैगी। दूसरी गल जिहड़ी इस ते कीती जा सकदी है वो ये है भी कुछ चीज़ां असीं इहो जिहियां सर्दियां दे विच खाणियां छड़ दिंदे आ जिन्हां ने असल दे विच साडी भुख नूं कंट्रोल दे विच रखणा हुंदा। उस दे विच पहली जिहड़ी चीज़ है वो हैगा पानी। मैं अक्सर ही देखिया, मैनूं 2-3 साल हो गए सिर्फ डाइट प्लान की जे मैं गल करां क्लाइंट्स नाल सीधी सीधी गल करदे नूं कि अक्सर ही वो कहणगे जी सर्दियां दे विच पानी नहीं पीता जांदा, फिर मैं उही गल करूंगा इहदा कारण की है वी क्यों नहीं पीता जांदा। मैं एक वीडियो बनाई सी वी गर्म पानी दे गप्प, उहदे विच मैं अखीर ते गल वी कीती सी वी जदों सर्दियां आ जांदियां उदों जरूर आपदे पानी नूं निग्गा करके पीओ। तो उहदा की तरीका हैगा वी पानी जिहड़ा हैगा ना तुसीं कह सकदे हो जिहड़ी हॉट कोल्ड वाली एक बॉटल हुंदी है, मैं वी घरे रखी हुई है, तो उहदे च पूरा गर्म पानी पा के जिहड़ा हैगा रख लो। जदों वी तुसीं ग्लास भरना पानी दा नॉर्मल पानी दा भरो विच थोड़ा जिहा गर्म पा लो तो इस तरीके नाल जिहड़ा पानी तुसीं निग्गा पी सकदे हो, उहदे नाल पानी वध पीता जाएगा। तो मैं बहुत सारियां वीडियोज़ 'च पहलां वी समझाया होया कि साडे दिमाग दे विच जिहड़ा प्यास दा ते भुख दा जिहड़ा सेंटर हुंदा हैगा वो इक्को जगह ते हुंदा। कई वारी सानूं की लग्गी हुंदी है प्यास पर असीं समझ लैंदे कि भी सानूं भुख लगी है, तो जे तुसीं उस टाइम 'ते 2 ग्लास पानी दे पी लैंदे ना तुहानूं भुख लगनी हट जाएगी। सो इस गल नूं समझो, दिन दे विच घट्टो घट जिहड़ा हैगा 2.5 तों 3 लीटर पानी तो पियो पियो, भावें सर्दियां भावें गर्मियां, गर्मियां थोड़ा ज़्यादा हो जाता पर सर्दियों के घट्टो घट 2.5 लीटर जरूर पियो। तो जे तुहाडे यूरिन का कलर जिहड़ा हैगा येलो आ रहा डार्क येलो आ रहा तो इहदा मतलब है तुसीं पानी सही तरीके नाल नहीं पी रहे हैगे। वो होना चाहिए हैगा ट्रांसपेरेंट ठीक है, या हल्का जिहा येलो होना चाहिए, इस नाल चैक हो जाता भी तुहाडी हाइड्रेशन किन्नी है। पानी का सिर्फ यही फायदा नहीं है भी तुहाडी भुख मारद, किडनी स्टोन्स उह लोकां नूं नहीं हुंदे जिहड़े सही मात्रा च पानी पीते हैं, कब्ज़ की जी समस्या वो भी दूर हो जाती हैगी है ठीक है। सो इस करके पहली चीज़ जी पानी पीण का ध्यान रखो, तुहानूं भुख घट लगेगी, गर्म पानी की बोतल जी भर के रख लो मिक्स करके पी लिया करो। हुण दूजा पॉइंट जिहड़ा मैं देखिया अक्सर ही लोकी इस ते मिस करदे आ वह हैगा कि वह सलाद खाना छड़ दिंदे आ जां बंद कर दिंदे जां खांदे ही नहीं है सर्दियों के विच क्योंकि उन्होंने लगता भी सलाद ठंडा ठंडा जां फ्रिज दे विच खीरे कढ़े टमाटर कढ़े कट के जो प्लेट ते रखिया कि दंदे भर दे उन्होंने लगता भी कि यार इहदा मतलब ठंडा ठंडा जां दिल नहीं कर रहा। कई बार इसने कारण नहीं सोचते भी उस चीज़ का कारण की है भी सानूं चंगा क्यों नहीं लग रहा है, हर चीज़ का एक कारण होंगे जिस कारण समझ लेंगे सोल्यूशन निकल जाता उस चीज़ का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वह भी यही चक्कर है भी वो थोड़ा जा ठंडा होंदा तो सानूं चंगा नहीं लगता। मैं परसनली की करदा घर 10-20 सेकंड जिहड़ा सलाद वाली प्लेट नूं माइक्रो दे विच रख देईदा तो उस तो बाद कढ़ के खाईदा तो वधिया लगता वो सच्ची वधिया लगता है। सर्दियों के सानूं जिहड़ी हैगी आ सलाद खाण तों प्रॉब्लम आउंदी है ना, जिहड़ी सब्जी बनी हुई है वह खाण तों प्रॉब्लम तो नहीं आउंदी, प्रॉब्लम क्यों आऊगी वो गर्म होंदी है ऑलरेडी। सो सलाद नूं थोड़ा जिहा निग्गा कर लो तो ज़्यादा वधिया है। कई लोगों नूं तुहाडे च इह भुलेखा हो सकता कि जे असीं सलाद नूं माइक्रोवेव दे विच रखदे आ तो उहदे नाल उहदे विटामिन ते मिनरल नष्ट हो जाते हैं, यह बिल्कुल गलत है। सगों जे तुसीं तवे ते गर्म करदे हो जां गैस ते गर्म करदे हो चुल्हे ते गर्म करदे हो उहदे नाल नष्ट हुंदे आ उहदे नाल खराब हुंदे आ, माइक्रोवेव च रखण नाल नहीं हुंदे ठीक है, इस गल दा ध्यान रखियो। हुण सलाद दे नाल नाल होर जिहड़ियां चीज़ां जिन्नियां भी चीज़ां जिहड़ियां थोड़ियां जिहियां तुहानूं ठंडियां महसूस हुंदियां हैगियां सर्दियों के उन्हां चों इक हैगी आ दही। दही भी जी है ना सर्दियों के जरूर खानी चाहिए, मैं कारण दस अभी कहोंगे भी वह रेशा हो जाता है, असं हर चीज़ में बस अं सोच लें भी शायद उही हूँ की होंगे भी जो रेशा मान लो बलगम है ना वो दही तो कंसिस्टेंसी कोई होंगी थोड़ा लगता भी शायद दही खाने रेशा वजूगा भी इस तरह नहीं होंगे है ठीक है।
हाँ मैं ये जरूर कहूँगा भी दही ठंडी ना खाओ, ठंडी कोई भी चीज़ खाओगे तुम्हें दिक्कत आऊगी ना सर्दियों के विच। दही जी है वही माइक्रो च रख दो 10 to 20 सेकंड लिए। तू सोचो यार मतलब इदा कि माइक्रो च रख देंगे दही खराब नहीं हो जाऊगी इदा, है ना? इस तरह का कुछ नहीं होंगे, आप मतलब उबालना थोड़ी है, उन्होंने बस आप हल्का जहा निघा ही करना, ठार भन्नना जिन्होंने कहें, बस उही करना, उदू बाद खा के देखो तुम्हें वधिया लगेगा। दही की मैं गल तां कर रहा सीगा क्योंकि ये जिहड़े हैगे गुड बैक्टीरिया होंदे आ जिहड़े सानू पेट नू चाहिए होंदे आ, ते इनफेक्शन नाल फाइट करन लई सानू हैल्प करदे। तुसीं देखोगे भी वायरल इनफेक्शन खंघ जुकाम बुखार ये ज़्यादा होंदा हैगा सर्दियों के, क्योंकि वायरस वो एक्टिव हो जाता है सर्दियों के, इस करके सानू उस तो बचा रखने लिए दही हैल्प करती है। थोड़ा एवं इन्हें महंगे महंगे प्रोबायोटिक्स ते आ चीज़ां लैण की लोड़ नहीं हैगी जे तुसीं दही सही मात्रा के खा रहे हैगे। वैसे तो बहुत सारिया गल्लां करनियां भी क्यों सर्दियों के साडी भुख वध जांदी है, पर सर्दियों के कुछ ऐसा चीज़ें भी है जिहड़ी तुहाडी एक्चुअली हैल्प कर सकदी है घट खाण दे विच। किवें? देखो सर्दियों के की हुंदा है कि दिन छोटे हो जाते हैं, तो यह मतलब है कि तुहाडे कोल घट समय है खाण नूं, ठीक है? तुसीं घट खाओगे तो उस चीज़ नूं अपने बेनीफिट वास्ते यूज़ करो। तो जे तुहानूं लगता है भी सर्दियों का टाइम फिर भी औखा कढ़ना, बैठे बैठे यार कुछ तो करना ही पऊगा, भुख लगन लग जाती है, तो तुसीं दिने सौ सकते हो घंटा दो घंटे, वह भी तुहाडी जिहड़ी हैगी भुख नूं सही कर सकदा। मैं नहीं कहिंदा भी सुत्ते रहो कम ना करो, पर जस्ट मेरा कहने का मतलब यह है भी जे तुहानूं लगता भी जे ज़्यादा देर जागदे हो तो भुख लगती है, तो उन्ने देर तुसीं सौ सकते हैगे, ठीक है? यह भी एक तरीका हैगा भुख को घटाने का, भुख से काबू करने का। सो जे इन सारिया गलों का तुम ध्यान रखोगे तो मैनू नहीं लगता तुम्हें कोई चक्कर पैना चाहिए है भारत काबू रखने के। मैं लगता वीडियो यह तुम्हें बहुत ज़्यादा इनफॉर्मेटिव लगी होगी, मैं थोड़ी जी कैंडिड वे के शूट किए भी चलो सीधी सीधी गलबात करते हैं दर्शकों के नाल पंजाबी जो मेरा चंगा फ्लो बनया हुआ है। तो मेरी रिक्वेस्ट है यार चैनल में वो वो सबसक्राइब करो, हजे सिर्फ 40,000 हो लख सबसक्राइबरस तक चैनल लैके जाना। तो एक होर चीज़ जी मैं तुम्हें रिक्वेस्ट करना चाहूँगा हाथ जोड़ के बेनती भी है भी देखो जो मैं काम शुरू किया ना मैं किताब लिखनी शुरू की मोटापे तो मुक्ति, तो मेरी मंशा सी भी यार जिहड़े मतलब सेहत नाल जुड़े वहम भरम हैगे आ या खुराक नाल जुड़े वहम भरम हैगे भी जिन्ने इन्हां नूं वध तों वध दूर कर सकीए उन्ना चंगा हैगा। पर मैं देख रहा कि नैशनल लैवल के उपर इंडिया लैवल के उपर जिहड़े आह खुराक के संबंधी वहम भरम हैगे बहुत ही ज़्यादा हैगे आ, तो मैनूं इदां लगदा भी नैशनल लैवल के उपर भी जिहड़े साडे भैण भरा यार उन्हां नूं भी दसण दी लोड़ है। वो चलो ठीक है यार पंजाबी नहीं समझ पाते आपां उन्हां तक चल जांदे आ, साडा दिल थोड़ा जिहा वड्डा हैगा, ठीक है? सो दोनों के काम करांगे, पंजाबी दे भी काम करांगे हिंदी दे भी काम चलूगा, पर मेरी ये रिक्वेस्ट है तुहानूं कि हिंदी वाला चैनल यार सबसक्राइब कर दो। पता की हैगा जे मैं हुण हिंदी दे कोई वीडियो पाउंदा वो अगे नहीं आऊगी यूट्यूब ते, जो उहदे सबसक्राइबर वध होणगे तां उह अगे आ जाया करूगी यूट्यूब ते, ताकि आपां उस ते थोड़ा जिहा कम फास्ट ट्रैक कर सकदे आ। हुण इत्थों तक पहुँचने लई इस चैनल नूं इत्थों तक लैके आउण लई मैनूं लगभग 3 साल लग गए, तां मैं चाहुंदा कि उस चैनल नूं थोड़ा जिहा आपां तेज़ कर दईए कम, पर उह तुहाडी मदद तों बिना यार कम नहीं हो सकदा। सो अगेन मैं रिक्वेस्ट करूँगा भी उस चैनल जाके जरूर सबसक्राइब कर दिओ, ते इसे तरह ही सपोर्ट करते रहो, जुड़े रहो, हैल्प करते रहो, कमेंट्स करते रहो, उहदे विच दस्सिओ तुसीं तुहानूं किहड़ा टॉपिक जिहड़ा हैगा जिहदे बारे सुनना चाहुंदे हो। जे मैनूं लग्गिआ कि बहुत सारे लोग इक्को टॉपिक दी गल कर रहे, मैं जरूर उस ते वीडियो लैके आऊँगा पंजाबी दे विच, ते मिलदे रहांगे जी अगलियां वीडियोज़ दे विच। बहुत बहुत धन्यवाद तुहाडा।